हेलो गाइस, ये 15 लीटर का गीज़र है क्रॉम्पटन का। ये मैं दूसरी बार वीडियो बना रहा हूँ। कस्टमर का कंप्लेंट था कि इसमें ना हमारे टोंटी से पानी कम कम आ रहा है। जब मैंने इसे खोला, चेक किया तो बिल्कुल भरा हुआ था मिट्टी से, नमक से। हमारे शहर का पानी, दिल्ली का पानी इतना ख़राब आ रहा है कि पूरी टैंक में नमक जम गया था और इसकी हमने सफाई कर दिया है। बाकी आप कमेंट में बताना कि आपके शहर में भी क्या ऐसा ही होता है। पूरी गीज़र भर के नमक भरा हुआ था।